काशी, आज तुम्हारी महफिल में आया हूँ मैं। वक्त का मारा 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 बेचारा आवारा स्टार मेकर भी तुम्हारी महफिल में सुना है। कहते हैं कि यहाँ की गजल कुछ और होती है। जब तुम गजल सुनाती हो तो गजब छा जाते हैं, गजब छा जाते हैं। पर दुख की बात यह है कि तुम गजल कभी कभी गाती हो, लेकिन आज कोई ऐसी गजल सुना दो जो मुझे चिनी हुई दीवारों की दरारों में बैठा के गम का जहरीला नहीं मरीला जूस पिला दे। मरा जूस, खून चूस चूस। जानती थी वो मैं पीछे पीछे चल रहा हूँ, जानती थी वो अच्छी तरह कि मैं पीछे पीछे चल रहा हूँ, लेकिन उसने एक बार भी पलट कर नहीं देखा। डीडीएलजे की तरह मैं मन में करता रह गया पलट पलट पलट, लेकिन वो चप्पल उतार के घर में घुस गई। उसकी चप्पल पलट गई लेकिन वो नहीं पलटी। 7 साल हो चुके, 7 साल। मेरे बाप की बदली हो गई, मुझे सरकारी क्वार्टर छोड़ के जाना पड़ा, जीवन भी छोड़ना पड़ा साथ में। माना वो मेरी तीसरी प्रेमिका थी, लेकिन बस अब मुझे गम अच्छा लगने लगा है। चाहत अच्छी नहीं लगती अब मुझे, गम की चाहत अच्छी लगती है मुझे। गजल में 7 कलियां, 7 मुखड़े, 7 अंतरे, 7 मुक्ते लगा देना कि 7 जन्म की जो मैंने कसम ली है, 7 जन्म आंसू ही आंसू भाई मेरे, 7 जन्म के लिए रो पड़ूं मैं। क्योंकि उसने मेरे मुंह पे कह दिया था कि तेरे को 7 जन्म नहीं मिलूंगी मैं, चल। और तुम्हारी गजल बेरहम वो छुरी बन जाए जो गले में लिपट जाए, पट्टा बनकर दम घोटे धीरे धीरे मेरा। अरे छुरी क्या है, मुझे तौब से बांध दो, क्योंकि अब मुझे मन तो करता है किसी और लड़की को भी पसंद करूं, लेकिन गम के साए में रहना अच्छा लगता है। गम का साया मुझे आराम देता है और दुख की धूप मुझे सहलाने लगती है। इसलिए आसी याद रखना, गजल चाहे कैसी भी हो, कहीं मैं तुम्हें पसंद करने ना लग जाऊं। गजल में इतना रूखापन हो कि मैं तुम्हें भी पसंद न कर पाऊं, और गजल इतनी हैवी हो कि मैं रूखी सूखी में जीवन चलाऊं। इतना जहर हो कि साइनाइड जहर भी शर्मा जाए। तो ऐसी आज गजल को गरजते हुए, बिजली से चमकते हुए, करंट मारते हुए बादल बना के मेरे जहन में गिरा दो, और हर एक सितारा मुझे चुभे, सितारे मुझे नोच के ले जाए ऊपर, और मेरे साथ खेले फुटबॉल। क्योंकि मैं जिंदगी से उब गया हूँ, लेकिन मुझे ये जिंदगी रास आ रही है। क्योंकि मैंने भी तो कसम खाई है कि 7 जन्म मैं दुख के बनाऊंगा, गम के बनाऊंगा, हैप्पी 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 जी के दिखाऊंगा गमों में, गम के सायों में आसी। तुम तो मेरी दोस्त हो, तुम्हें बताता हूँ, जब मैं उसके घर के बाहर नीचे खड़ा था, वो छत पे थी,
तो मैंने उसे हाय किया, उसने मेरे को हाय नहीं किया। मैं पूरे 4 घंटे घर के बाहर वाली सड़क पे पत्थर की तरह पड़ा रहा। आज गजल के पत्थर मार दो मुझे, पत्थर क्या रॉकेट से बांध के टकरा दो सूरज से धमाका, और मेरे ऊपर गम शेर की तरह लपक के झपक के हमला कर दे। राहत तुझे भी मिलेगी, राहत तुझे भी मिलेगी जब जिंदा मौत मिलेगी मुझे, जिंदा मौत। वो इतनी सुंदर थी, इतनी सुंदर थी। मेरे दोस्त ने बोल दिया कि जब गति पे रिलाया तो और क्या। मेरे को बहुत गुस्सा आया, बहुत गुस्सा आया। आशी खुद तो मेरा दोस्त बंदर जैसा कल खाया है और अप्सरा के लिए ऐसा कहता है। हाँ, जीवन से ऊब गया हूँ मैं, तुम्हारी महफिल में आया हूँ स्टार मेकर में। आशी तुमसे आशा है कि मुझे जीवन से निराशा है। सुना दो कोई गजल, एक लम्हा तो दर्द भी न गुजर जाए, जिंदगी ना ही मिले मौत ही सवर जाए। आज तुम्हारे लाइफ से गम के शैतान, गम के हैवान मुझे खींच ले और सिखा दे सबक। कम सुंदर दिखने का जब भी शायद उसे मना किया था, मेरे को पसंद नहीं किया कभी भी। जब भी उसकी चाहत मेरी चाहत से नहीं जुड़ी। तुम तो मेरा दर्द समझ सकती हो आशी। उसके गम में मेरी आवाज भी ऐसी हो गई जैसे डायलॉग मार रहा हूँ, लेकिन मैं डायलॉग नहीं मारता। आवाज ही ऐसी हो गई है जैसे कोई मरा हुआ हीरो मरी पिक्चर में जिंदगी जी रहा और डायलॉग नहीं बातचीत कर रहा हो, वो भी मरी मरी। गजल ऐसी हो कि लगे बस मरने का वक्त आ गया है और गम यमदूत बनकर सर पे खड़ा है। तो यमदूत से मैं यही कहूँगा कि पहले मुझे गम दे, पहले मुझे गम दे और कम मत दे। जब भी लेके जाइए मेरे को यहाँ से, और नर्क में नहीं गम कर्क में डालियो, गम कर्क में। क्योंकि जब ही उसको एहसास होगा शायद कि मेरा प्यार ठुकरा कर उसने गलती की। लेकिन मेरा दोस्त बोलता है कि उसने सही किया, तुझको भूलने की भी बीमारी है थोड़ी, तो उसे भूल जाएगा। आज ही मैं कोई मजाक नहीं कर रहा। आप गजल सुना दो, मैं इंतजार कर रहा हूँ कि गम मुझे मार डाले। तुम्हारी गजल का गम नहीं, तुम्हारी गजल का जहर। मैं लेट गया हूँ आराम से, शायद जिंदा मौत मिल जाए और जिंदगी थम जाए, सदियों के लिए चल पड़े। वहीं मैं अपना गुजारा बसेरा करूं और उसकी याद में 7वें जन्म का इंतजार करूं, 7वें जन्म का। उसे पाने का नहीं, वो कभी आने कहेगी। मेरे दर्द की इम्तिहा का तुम क्या जानो, मेरे दर्द की इम्तिहा क्या है, गम की इम्तिहा क्या है। आशी ये सब मेरे गम के आगे फीका है। ये खुशियाँ, ये चाहत, ये तितलियाँ, ये फूल मेरे गम के आगे एकदम फिजूल। चलो तुम्हारी गजल कुछ तो राहत दे, सुना दो, सुना दो आशी, सुना दो। मुझे जिंदगी न जाने कब से सता रही है, थप्पड़ लगा रही है, लेकिन अब
मुझे मज़ा आता है, इसलिए मैं तुम्हारी महफिल में आता हूँ। मायूस नहीं करना अपने श्रोता को, दोस्त को।